भारत इस साल भीषण बाढ़ का सामना कर रहा है, जहां भारी मानसूनी बारिश, बादल फटने और नदियों के उफान ने पंजाब, उत्तराखंड, असम और दिल्ली जैसे राज्यों को प्रभावित किया है। पंजाब 1988 के बाद सबसे भयानक बाढ़ झेल रहा है, जबकि उत्तर पूर्व और हिमालयी राज्यों में भूस्खलन और अचानक आई बाढ़ ने तबाही मचा दी है। फसलें, घर और बुनियादी ढांचे बुरी तरह क्षतिग्रस्त हुए हैं। लाखों लोग बेघर हो गए हैं और स्वास्थ्य संबंधी खतरे बढ़ रहे हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि जलवायु परिवर्तन, वनों की कटाई और अव्यवस्थित शहरीकरण ने इस संकट को और गंभीर बना दिया है। इसलिए आपदा प्रबंधन को मजबूत करने की सख्त जरूरत है।